अस्सलाम फ्रेंड्स, ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट होने से पहले ही बर्ड्स ने इतनी ज़बरदस्त ब्रीडिंग शुरू कर दी कि आप देख सकते हैं हर मटके बॉक्स में अंडे और बच्चे हैं। ये सब कैसे पॉसिबल हुआ और आप भी अपने बर्ड से इसी तरह की अच्छी ब्रीडिंग ले सकते हैं। आपने सिर्फ क्या करना है, इस वीडियो को बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना है ताकि आपको वीडियो दोबारा देखनी न पड़े। तो टाइम को मजीद वेस्ट नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो फ्रेंड्स, मैं हूँ एजाज और आप देख रहे हैं द पैरट मास्टर यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में मैं उन दोस्तों के नाम भी शेयर करूंगा जो हमारे वीडियो पे अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, हमें अपनी दुआ में याद रखते हैं और हमें सपोर्ट करते हैं। अगर आप भी चाहते हैं आपके नाम और आपके कमेंट को हम अपनी वीडियो में मेंशन करें तो आप भी अपना नाम और अपने सिटी का नाम लिख के हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सारे दोस्तों के मैसेजेस मिल रहे हैं कि उनके बर्ड्स ब्रीड नहीं कर रहे या अगर ब्रीडिंग कर रहे हैं तो अंडे ख़राब देते हैं या एक या दो अंडे देते हैं, उन अंडों में से बच्चे भी नहीं निकलते। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के बाद आपके बर्ड्स इंशाल्लाह ब्रीडिंग भी अच्छी करेंगे और हर अंडे से बच्चा भी लाजमी निकलेगा। आपने सिर्फ इस वीडियो के सारे पॉइंट्स को अच्छे से समझ लेना है क्योंकि इस वीडियो के बाद आपके बर्ड्स इंशाल्लाह अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। इस वीडियो में जो पॉइंट्स मैंने बताए हैं वो प्रॉपर आपके बर्ड्स को फ़ायदा देंगे। आपने सबसे पहले अपने बर्ड्स को प्राइवेसी देनी है क्योंकि बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप बर्ड्स के आसपास रहेंगे या बच्चे शोर करते रहेंगे या गैर मुनासिब जानवर का गुसर बसर होता रहेगा तब बर्ड्स अच्छी ब्रीडिंग नहीं करते। अगर ब्रीडिंग करते हैं तो अंडे ख़राब कर देते हैं या अंडे अक्सर मटकर बॉक्स से बाहर फेंक देते हैं या अंडे तोड़ देते हैं। तो मैं आपको सिर्फ 5 ऐसी खुराकें बताऊंगा जिनको इस्तेमाल करवाने के बाद इंशाल्लाह ऐसा रिजल्ट निकलेगा कि आपके बर्ड्स 6-6, 7-7 अंडे और बच्चे देंगे। भंग के बीज जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल सीड हैं और बर्ड्स को बहुत जल्दी ब्रीडिंग पर लाते हैं। आप 1 किलो सीड मिक्स में 300 ग्राम मिक्स करवा लें और बर्ड्स की ब्रीडिंग के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसे खाने के बाद बर्ड्स हीट पर आकर क्रॉस होना शुरू हो जाएंगे, फीमेल अंडे देना शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से आपके पास ब्रीडिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। पंपकिन सीड्स यानी कद्दू के बीज, अगर आप बर्ड्स से ज़्यादा अच्छी ब्रीडिंग लेना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं आपके बर्ड्स ज़्यादा तादाद में अंडे दें और सब अंडों से बच्चे भी निकले और आपका प्रॉफिट डबल हो जाए, तो आप बर्ड्स को कद्दू के बीज देना स्टार्ट कर दें। वो बर्ड्स जो अंडे नहीं देते या लेकिन अंडे देते हैं तो उनमें से बच्चे नहीं निकलते, तो कद्दू के बीज उनके लिए बेस्ट हैं क्योंकि 1 kg सीड मिक्स में अगर आप 100 ग्राम ऐड करके अपने बर्ड्स को देंगे तो आपके बर्ड्स अंडे बच्चों की लाइन लगा देंगे। और एक बात का खास ख्याल रखना है कि आपने इन खुराकों के साथ साथ बर्ड्स को मुकम्मल प्राइवेसी देनी है। बॉक्स और स्टिक प्रॉपर फिक्स करके लगानी है ताकि ये बिल्कुल भी हिले नहीं। और सबसे ज़रूरी चीज़, आपने केज को बिल्कुल भी बार बार हिलाना नहीं है और मटकी को बार बार चेक भी नहीं करना। घर के बच्चे या अफराद या दूसरे छिपकली या जानवर बर्ड्स को डिस्टर्ब ना करेंगे तो आपके बर्ड्स बहुत अच्छी ब्रीडिंग करेंगे और आगे की वीडियो देखने के बाद आपके बर्ड्स का ब्रीडिंग का प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा और आपके बर्ड्स 100% ब्रीडिंग पर आ जाएंगे। नंबर 3 पर है कच्ची मकई, जो कि मुकम्मल ग़िज़ा से भरपूर होती है और बर्ड्स बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं और इनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। आप एज अ सॉफ्ट फूड अपने बर्ड्स को लाजमी दिया करें। आप डेली बेस पर अपने बर्ड्स को न्यू सॉफ्ट फूड दिया करें, यानी कि सॉफ्ट फूड आप एक ही रूटीन में एक जैसा नहीं दे सकते, आपने बदल बदल के अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड देना है। यानी अगर आपने मंडे को अपने बर्ड्स को कच्ची मकई दी है तो थर्सडे को आप अपने बर्ड्स को उबले हुए चावल दे सकते हैं या उबली हुई गंदम दे सकते हैं। इसी तरह वेडनेसडे को आप मिक्स दालें दे सकते हैं या पालक दे सकते हैं या कोई भी दूसरा सॉफ्ट फूड दे सकते हैं। अगर आपके बर्ड्स के साथ किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो आपके सवाल का जवाब भी हम लाजमी देंगे और इंशाल्लाह आपके कमेंट का जवाब भी लाजमी दिया जाएगा। और इसी के साथ आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइम टू टाइम पहले मिलती रहा करें। पालक जो कि आपने बर्ड्स को हफ्ते में 1 दिन लाजमी देनी है, फिर चाहे आपके पास लवर्स हों, बजीज हों, कॉकटेल हों, रिंगनेक पहाड़ी हो, जावा फिंचीज हों, आप इनको लाजमी देनी है। इसमें आयरन और कैल्शियम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है जिसे खाकर बर्ड्स जल्दी ब्रीडिंग पर आ जाते हैं। क्योंकि पालक बहुत ज़्यादा गर्म होती है जिसे खाने के बाद बर्ड्स जल्दी हीट पर आ जाते हैं, मेल फीमेल को ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉस करता है और इसके बाद फीमेल जल्दी अंडे देना शुरू कर देती है। इसे आप हफ्ते में 1 मरतबा अपने बर्ड्स को लाजमी दिया करें, लेकिन आपने ये अपने बर्ड्स को तब देना शुरू करना है जब मौसम बिल्कुल ठंडा हो जाए, यानी कि गर्मी बिल्कुल ख़त्म हो जाए। क्योंकि अगर गर्म मौसम में अपने बर्ड्स को यूज़ करवाएंगे तो बर्ड्स को लूज मोशन हो सकते हैं, बर्ड्स को बुखार हो सकता है और बर्ड्स बीमार हो सकते हैं और इसी वजह से अक्सर बर्ड्स एक्सपायर भी हो सकते हैं। और आपने इस बात का खास ख्याल रखना है, जितनी डोज हमने बताई है बिल्कुल इसी हिसाब से अपने बर्ड्स को यूज़ करवानी है। एग फूड जो कि बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। आपने सबसे पहले एक अंडा ले लेना है, उसके बाद इसे अच्छे से हार्ड बॉयल करके इसे अच्छे से छील लें। छीलने के बाद इस तरह से मैश कर लें जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। उसके बाद आपने 2 स्लाइस ब्रेड के या 2 पापे या रस इसमें मिक्स कर लें, इसे अच्छे से मैश कर लें। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो आपका ये एग फूड तैयार हो जाएगा। अगर आप अपने बर्ड्स से अच्छी ब्रीडिंग लेना चाहते हैं तो आपने अपने बर्ड्स को हफ्ते में 1 दिन लाजमी देना है। आपके बर्ड्स को मुकम्मल प्रोटीन, कैल्शियम और आयरन मिलेगा जिससे आपके बर्ड्स की हड्डियां मजबूत हो जाएंगी, पर अच्छे शाइनदार हो जाएंगे और बर्ड्स में इनफर्टिलिटी का इशू भी खत्म हो जाएगा। बर्ड्स की वो फीमेल जो कच्चे अंडे देती हैं या अंडे ख़राब कर देती हैं या अंडे तोड़ती हैं या बच्चे नहीं पालती, ये उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने बर्ड्स को एग फूड देंगे तो इनमें ये मसले ख़त्म हो जाएंगे। फीमेल जितने अंडे देगी वो सब अंडे से बच्चे भी निकलेंगे और सब बच्चे पाल भी लेगी। जो खुराकें मैंने आपके साथ शेयर की हैं ये बर्ड्स के लिए मुकम्मल प्रोटीन, आयरन, जिंक और पोटाशियम से भरपूर हैं जो कि बर्ड्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगी और बर्ड्स अंडे बच्चों की लाइन लगा देंगे। हर बड़ा छोटा फार्मर अपने बर्ड्स को ये लाजमी खुराकें देता है, इसके बाद इनके पास अच्छी ब्रीडिंग आती है और इनके बाद इनका प्रॉफिट डबल हो जाता है। हम उन दोस्तों के नाम शेयर करते हैं जो हमारे वीडियो पे अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, हमें अपनी दुआ में याद रखते हैं और हमें सपोर्ट भी करते हैं। सेल्वी व्लॉग, रविंद्र कुमार, सलमान भाई, मलिक एहसन, हनीफ, मीर साहब,
रज़ाक चौधरी, हसनैन खान। फ्रेंड ये दोस्त हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, हमारी वीडियो पे अच्छे कमेंट्स करते हैं और अक्सर ही कमेंट करते रहते हैं। तो आप भी हमें अपने नाम के साथ अपने सिटी के साथ लिख के हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपके कमेंट को भी इंशाल्लाह लाजमी मेंशन किया जाएगा और आपके नाम को भी लाजमी मेंशन किया जाएगा। लेकिन फ्रेंड ये सेल्वी व्लॉग ये बहुत बड़े यूट्यूबर हैं और हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। आप भी इनको बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा और इनकी वीडियोज़ को अच्छे कमेंट्स कीजिएगा, इनकी वीडियो को लाइक कीजिएगा और इनको सपोर्ट भी कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह एक नए टॉपिक के साथ एक नई वीडियो में, तब तक के लिए को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।